Today we shall be discussing another important learning theory, that is insight learning theory. Since it belongs to the gestalt approach, it is also being called as gestalt learning theory. We have already discussed regarding three learning theories: Thorndike, trial and error, BFS Skinner, operant conditioning, and Pavlov classical conditioning. All these theories of learning were associated with behaviorist approach of learning. Now this particular theory, that is gestalt learning theory or insight learning theory, comes under the category of cognitive approach. So today we shall discuss a learning theory which comes under the learning approach, that is cognitivism or cognitivist approach, you can say. Firstly, we shall outline the lecture, that what we are going to do today in the present lecture, and afterwards we shall try to understand the theory. So let us outline this lecture. So gestalt learning theory, that is also known as insight learning theory, we shall discuss today. So firstly, we shall try to know some basic informations regarding the gestalt psychology. So gestalt psychology, and within the gestalt psychology there is a learning theory, that is insight learning theory, which is also known as gestalt learning theory. So basics of gestalt psychology, again basics for gestalt psychology, and this learning theory, that is most commonly known as the insight learning theory. So we will discuss about the insight learning theory, and insight learning theory is based on the experiments, that the experiments are 4 in number, and the experiment was conducted by the Kohler on a chimpanzee named Sultan. So experiment 1, experiment 2, experiment 3, experiment 4, and then we shall try to understand the gestalt learning theory. Again, gestalt learning theory, and there are certain laws related to perception, because perception is the basic concept in the gestalt psychology, and the insight learning theory is also based on perception. So law of perception is also associated with the law of learning in the language of insight, you can say. So law of perception, and the factors affecting insight ko kon se karak prabhavit karte hain, and characteristics of insight, we will discuss what are the important characteristics of insight as a concept. Then educational implication of this particular learning theory, insight learning theory, again educational implication, and criticism against insight learning theory, what are its limitations, we will come to know, and brighter aspects of educational implication that will make you capable to write the educational implication of this particular theory as your own. So brighter aspect of this learning theory. Firstly, we shall try to know the gestalt psychology. Of course, within this gestalt psychology, the gestalt learning theory, that is insight learning theory, comes. So firstly, we shall talk in terms of the gestalt psychology.
So Gestalt psychology is a German school founded by Max Wertheimer. इसके प्रोफाउंडर मैक्स वर्थाइमर को कह सकते हैं, जो एक जर्मन साइकोलॉजिस्ट थे. और इट वॉज एक्सपेंडेड बाय टू अदर ब्रिलियंट साइकोलॉजिस्ट नेम्ड एज कुर्त कोफ्का एंड वोल्फगैंग कोहलर. सो द गेस्टाल्ट साइकोलॉजी इज बीइंग फाउंडेड बाय द मैक्स वर्थाइमर एंड इट हैज बीन इनरिच्ड विद द सपोर्ट ऑफ टू अदर जर्मन साइकोलॉजिस्ट कोफ्का एंड कोहलर. सो वर्थाइमर, कोफ्का एंड कोहलर, द थ्री ब्रिलियंट जर्मन साइकोलॉजिस्ट प्रोपाउंडेड द कंसेप्ट ऑफ गेस्टाल्ट साइकोलॉजी. एंड दिस गेस्टाल्ट साइकोलॉजी अपोज्ड सो मेनी साइकोलॉजिकल स्कूल्स एंड थॉट, यू कैन से, सच एज बिहेवियरिज्म, एसोसिएशनिज्म, स्ट्रक्चरलिज्म एक्सेट्रा. एंड देर इज ए वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट इन द गेस्टाल्ट साइकोलॉजी. ऑफकोर्स फर्स्टली इट इज इन्वेंटेड बाई वर्थाइमर, यू कैन से. सो फ्रॉम फाइव फेनोमेना, इट्स ए वेरी इंपॉर्टेंट फेनोमेना. फ्रॉम फाइव फेनोमेना द फेमस कंसेप्ट ऑफ पार्ट होल साइकोलॉजी इमर्ज्ड. इट इज वन ऑफ द कंट्रीब्यूशन ऑफ द गेस्टाल्ट साइकोलॉजी, पार्ट होल साइकोलॉजी. वर्थाइमर वर्कड ऑन फाइव फेनोमेना एंड द स्टडी ऑफ कोहलर एंड कोफ्का ऑन इनसाइट लर्निंग फर्दर इनरिच्ड दिस स्कूल. सो टू ब्रिलियंट आस्पेक्ट बेस्ड ऑन द परसेप्शन, दैट इज फाइव फेनोमेना एंड इनसाइट लर्निंग आर वेरी इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन ऑफ दिस गेस्टाल्ट साइकोलॉजी. दिस स्कूल ऑफ साइकोलॉजी gave birth to Gestalt learning theory, which is also known as insight learning theory. Gestalt is a German word which means organized whole, pattern and configuration. And this is enough to understand the theories from this literal meaning of the word. That is German Gestalt, meaning organized whole, not whole, organized whole, pattern, किसी भी चीज का pattern, ये ऐसे हो रहा है. And configuration is itself a whole. So whole is very important in this concept. Gestalt psychology is mainly related to the nature of perception. मैंने पहले ही कहा कि परसेप्शन इज ए वेरी की वर्ड. वी परसीव एन ऑब्जेक्ट एज ए होल, पैटर्न और गेस्टाल्ट. दिस इज ए वेरी ब्राइटर एस्पेक्ट. इफ यू हैव टू अंडरस्टैंड द लर्निंग थ्योरी एंड द गेस्टाल्ट साइकोलॉजी, यू मस्ट फोकस ऑन दिस लाइन. वी परसीव एन ऑब्जेक्ट एज ए होल, पैटर्न और गेस्टाल्ट. एंड गेस्टाल्ट का मीनिंग भी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया. वी डू नॉट परसीव द ऑब्जेक्ट एज द एडिशन और एग्रीगेट ऑफ पार्ट्स. एडिशन ऑफ ऑल द पार्ट्स इज नॉट होल, होल इज होल. देयर मस्ट बी ए परसेप्शन ऑफ द होल. जैसे किसी भी बॉडी के ऑर्गेनिज्म या बॉडी को काट के अलग अलग कर दें तो उसके पार्ट्स डजंट मीन द होल. होल इज होल, होल इज नॉट द एडिशन ऑफ पार्ट्स. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द गेस्टाल्ट साइकोलॉजी. सो वी डोंट परसीव द ऑब्जेक्ट एज द एडिशन और एग्रीगेट ऑफ पार्ट्स. पार्ट्स एंड एडिशन ऑफ पार्ट्स is not whole, whole is itself whole. Gestalt psychologists do believe that everything we perceive stands
against a background. There is a close relationship between the background and the figure. So background is very important. Without background, you cannot understand the whole in the way it has to be understood. It has to be seen. So background is also important. Now we shall try to know, though this is not the direct affair for B.Ed. and M.Ed. program, learning theory, we are much concerned with the learning theory. But the five phenomena, as it is the very important aspect of Gestalt psychology, we are trying to understand. And that is also helpful for understanding the learning theory, you can say. So five phenomena related to perception gave basis to this approach, and Berdheimer concluded that the perception of apparent movement occurred only when an appropriate interval of time was given between the two flashes of stimuli. वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट का एक्सपेरिमेंट आप समझ सकते हैं, उस तरह के एक्सपेरिमेंट को बर्दाइमर ने करके फाइव फेनोमेना का कंसेप्ट दिया। जैसे आजकल आप लोग क्या करते हैं, दिवाली के दिनों में देखते हैं कि जो लाइट जलाते हैं वो उसमें कितने तरह के पैटर्न होते हैं, कभी एक साथ नीला जलता है, कभी एक साथ हरा जलता है, कभी हो सकता है कि किसी आकृति को बना दी जाए तो वो लाइट के ऑन ऑफ होने से कभी आपको लगेगा कि ए पर्टिकुलर लाइट इज मूविंग। सो दिस इज द स्कैटरिंग ऑफ लाइट, इंटरफेरेंस ऑफ लाइट। सो द इंटायर फाइव फेनोमेना कैन बी अंडरस्टूड इफ यू ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट देर इज ए स्कैटरिंग ऑफ लाइट, देर इज इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, लाइट के ऐसे। तो जो रियल है वो रियल है, और रियल यदि आपके बैकग्राउंड में है तो कोई दूसरे तरह की चीज भी आपको दिखाई जाती है तो उससे आपको परसेप्शन हो जाता है कि ये दिस इज दिस। तो ये स्कैटरिंग ऑफ लाइट से रिलेटेड फाइव फेनोमेना है, और ये दिवाली वाला एग्जांपल यदि आप दिमाग में रखिएगा देन यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि लाइट के ऑन ऑफ उनके पैटर्न से, उनके कन्फ्यूरेशन से हम परसीव कर सकते हैं। हो सकता है कि यदि ऐसा लाइट का अरेंजमेंट दिवाली में किया जाए कि लक्ष्मी जी उसमें दिखती हैं कभी नीले रंग में, कभी हरे रंग में, तो हरे लाइट के कॉम्बिनेशन से। सो दिस इज परसेप्शन। इसी को फाइव फेनोमेना के रूप में आप समझे तो दैट विल बी मोर इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड इंस्टेड ऑफ गोइंग थ्रू द एक्सपेरिमेंट डन बाय बर्डाइन। इन फैक्ट इल्यूजन, वही लाइट का इल्यूजन, मतलब जो चीजें हैं नहीं तो इल्यूजन ही उसको कहेंगे, उसी को परसेप्शन। सो परसेप्शन इज ए टाइप ऑफ इल्यूजन। इन फैक्ट इल्यूजन ऑफ द एपरेंट मूवमेंट केम टू बी नोन एज फाइव फेनोमेना। सो फाइव फेनोमेना इज ए टाइप ऑफ इल्यूजन, और वो हमने कुछ एग्जांपल आपको दिए। इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड दिस फाइव फेनोमेना यू कैन रिकॉल दैट, यू विल अंडरस्टैंड इन ए बेटर मैनर। In the study, during faster exposures, the line or figures appeared without movement. मतलब आप देखते हैं कि लाइट की लाइट है, जैसे अभी लाइट जला फिर थोड़ी देर बाद जला, लेकिन अब ये फ्रीक्वेंसी यदि बढ़ा दी गई लाइट के जलने और बुझने की तो फिर वो गैप विजिबल नहीं हुआ। सो कह रहा है इन द स्टडी, मतलब इनकी जो स्टडी थी, बर्दाइमर की जो स्टडी थी जिससे इन्होंने फाइव फिनोमेना का कंसेप्ट दिया विच इज बेस्ड ऑन परसेप्शन, कि इन द स्टडी ड्यूरिंग फास्टर एक्सपोजर, लाइट का जलना बुझना या ड्यूरिंग फास्टर एक्सपोजर द लाइन, उसमें जो लाइन था और फिगर्स जो उसमें अपियर हो रहा था अपियर विदाउट मूवमेंट, मतलब वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट से कर दिया। हम समझते हैं कि आप फाइव फेनोमेना समझ रहे होंगे, दो दैट इज नॉट द डायरेक्ट फोकस ऑफ दिस लेक्चर, बट दैट इज द बेसिस बिकॉज इट इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ परसेप्शन। सो परसेप्शन इज द की वर्ड इन द इंटायर गेस्टाल्ट साइकोलॉजी एंड गेस्टाल्ट लर्निंग थ्योरी। कोहलर
अब हम आ रहे हैं अपने मेन लेक्चर पे, ये इनसाइट और गेस्टाउट की तरफ। वी हैव ट्राई टू अंडरस्टूड द साइकोलॉजिस्ट कोफ्ता कोहलर और प्रोपाउंडर पैराडाइमर। फिर हम लोगों ने फाइव फेनोमेना की बात की, फाइव फेनोमेना के साथ साथ हम लोगों ने बहुत सारी और बात की। अब हम लोग गेस्टाल्ट लर्निंग साइकोलॉजी की तरफ बढ़ेंगे। सो कोहलर ने तीन नाम लिया, कोफ्ता कोहलर और पैराडाइमर, उसमें अब कोहलर का एक्सपेरिमेंट है, उसी तरफ हम लोग जा रहे हैं। कोहलर ऑन द बेसिस ऑफ हिज एक्सपेरिमेंट्स कंडक्टेड कंक्लूडेड दैट वी डू नॉट लर्न बाय ट्रायल एंड एरर बट बाय इनसाइट। अभी हम लोगों ने कुछ दिन पहले ट्रायल एंड एरर लर्निंग थ्योरी पढ़ी थी, ये कह रहा है कि नहीं, लर्निंग इज नॉट ड्यू टू ट्रायल एंड एरर बट इट इज ड्यू टू इनसाइट। गेस्टाल्ट साइकोलॉजिस्ट बिलीव दैट लर्निंग इज नॉट लाइक स्टिमुलस रेस्पॉन्स मैकेनिज्म, यू आर बेटर अंडरस्टैंडिंग, बट ए मोर कॉन्शियस इफोर्ट। इट इज नॉट ट्रायल एंड एरर, रादर इट इज ए मोर कॉन्शियस इफोर्ट। दे कंसीडर लर्निंग एज पर्पसफुल एक्सप्लेनेटरी एंड क्रिएटिव एक्ट। इट इज नॉट लाइक ए मशीन एंड मैकेनिकल प्रोसेस, इट इज पर्पसफुल, इट इज एक्सप्लेनेटरी एंड इट इज क्रिएटिव एक्ट। Gestalt theory of learning, commonly known as insight learning theory, is the product of the Kohler several experiments conducted on chimpanzee and contained in his book Mentality of Apes. उन्होंने 1950 में एक sorry 1925 में Mentality बहुत सारा काम किया, Mentality of Apes एक किताब लिखी 1925 में, और ये किताब आधार बनी है इनसाइट लर्निंग का। सो देयर वेयर कंडक्टेड ए सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट बट वी शैल डिस्कस ओनली अबाउट फोर एक्सपेरिमेंट्स डन ऑन ए इंटेलिजेंट चिंपांजी नेम्ड सुल्तान। सो Kohler several experiments conducted on chimpanzees and contained in his book Mentality of Apes that was published in 1925. Perception and insight are two major aspects of Gestalt learning theory. मतलब दो ये चीज आप समझिए, एक तो perception और दूसरा insight, then they are also they are a different concept you can say, but they are interrelated as well, because without perception insight may not be formed. So perception and insight are two major aspects of Gestalt learning theory. Kohler's four experiments on chimpanzee named Sultan is the ultimate basis of insight learning theory, we have already discussed. In all the four experiments, Sultan hits upon his plan by visualizing the problematic situations as a whole. Parts of the problematic situation cannot yield solution to the problem. मतलब वो चार जो एक्सपेरिमेंट है, उस एक्सपेरिमेंट में जब किसी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन का होलिस्टिक लुक, होलिस्टिक व्यू सुल्तान देखता है, तभी उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है। It is not like trial and error, either and either, this corner and that corner. It is whole. If all the elements available in the problematic situation are looked at a time, that gives a picture as a whole, only then solution comes. And solution comes through insight. कैसे, उसको हम लोग और एक्सपेरिमेंट के माध्यम से समझेंगे। इट इज होलिस्टिक व्यू दैट इज इंस्ट्रूमेंटल इन द सॉल्यूशन ऑफ ए प्रॉब्लम। मतलब जब तक आप किसी भी समस्यात्मक परिस्थिति के सारे अवयवों को एक साथ नहीं देखेंगे, तब तक कोई उपाय आपको नहीं सूझेगा, तब तक इनसाइट का फॉर्मेशन नहीं होगा। धीरे धीरे और हम आगे की तरफ बढ़ेंगे तो और क्लियर होते चला जाएगा। नंबर वन एक्सपेरिमेंट, पहला एक्सपेरिमेंट किया, ए चिंपांजी नेम सुल्तान वाज पुट इन ए केज
Some bananas were put outside the cage at more distance from the cage. A stick was kept inside the cage. Sultan, when made effort to find bananas, could not succeed as the bananas were at far distance from his fixed position inside the cage. By looking into the situation as a whole, he could succeed by using the stick kept near him. जो इंटायर अरेंजमेंट में क्या था कि एक केज है और केज के भीतर चिंपांजी है और केज के भीतर ही एक डंडा रखा हुआ है, एक स्टिक रखा हुआ है और बनाना बाहर है. यहाँ कोई उछल कूद नहीं, वो देखता है कि क्या क्या अवेलेबल है. बनाना ऑब्वियस है कि एक ट्रायल किया होगा तो लगा होगा कि नहीं, हाथ से प्राप्त नहीं कर सकते हैं क्योंकि फार डिस्टेंस रखा ही गया था, इसीलिए तो वो कुछ ज़्यादा उछल कूद नहीं करता है, डंटा लेता है, उसको प्राप्त कर लेता है. सो दिस इज द एक्सपेरिमेंट नंबर वन. इन एक्सपेरिमेंट नंबर टू, इन द सेम एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट्स, इंस्टेड ऑफ वन, टू स्टिक्स वेर यूज्ड व्हिच कुड बी फिटेड इनटू अदर्स. मतलब ऐसा था कि दोनों एक दूसरे में फिट हो सकते. सब्सिक्वेंटली द डिस्टेंस बिटवीन द सुल्तान एंड द बनानास वेर ऑल्सो इंक्रीज्ड. बाय व्यूइंग द सिचुएशन एज ए होल, सुल्तान फिटेड स्टिक्स टू फाइंड बनानास. मतलब यहाँ थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स और कर दिया कि एक की जगह पर दो स्टिक रखा, इस तरह का स्टिक जो आपस में फिट किया जा सके, नट पे जैसे फिट होता, तो और दूरी बढ़ा दी गई. सुल्तान ने देखा, कुछ ऑब्जर्वेशन भी इससे हम लोग गेस भी करते हैं कि नहीं, इट कैन नॉट बी गॉट बाई वन स्टिक. फिर देखा कि दो स्टिक है और उसको फिर फिट किया और उसको प्राप्त किया. ऑफकोर्स टाइम लगा होगा और वो हम लोग फिर बाद में आएंगे उस एस्पेक्ट को और समझने के लिए. फिर तीसरा एक्सपेरिमेंट किया. इन द सेम एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट्स, मतलब केस है, बनाना है, सर्टेन चेंजेस वेयर मेड. बनानास वेयर हंग, बनानास वेयर हंग फ्रॉम द सीलिंग ऑफ द केस कंपैरेटिवली हायर टू द रीच ऑफ द सुल्तान. ए बॉक्स वॉज पुट इन द कॉर्नर ऑफ द केज. सुल्तान एस्टेब्लिश्ड रिलेशनशिप विद बॉक्स एंड द हाइट ऑफ द सीलिंग एंड द बनानास एंड बाय पुटिंग द बॉक्स अंडर द बनानास वॉज एबल टू गेट इट. मतलब एक बक्सा कोने में रख दिया गया और सीलिंग से जिसको प्राप्त नहीं कर सके वैसे केले को टांग दिया और वहां कोने में एक बॉक्स को रखा. चिंपांजी ने सारी परिस्थिति को देखा, प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन के सारे अवयवों में एक संबंध स्थापित किया और बक्से को उठा के केला के नीचे रखा और उसको प्राप्त किया. दिस इज एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री. और फिर ये एक्सपेरिमेंट नंबर फोर भी यही है. इन द सेम एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट एज इन एक्सपेरिमेंट थ्री. मतलब दिस फोर एक्सपेरिमेंट इज लाइक एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री. हाइट ऑफ द बनानास वाज इंक्रीज्ड. सीलिंग की हाइट बढ़ा दी गई. एंड इंस्टेड ऑफ वन बॉक्स, टू बॉक्सेस वेयर पुट इन द केज. बाय व्यूइंग द सिचुएशन एज ए होल, द सुल्तान पुट बोथ बॉक्सेस अंडर बनानास टू फाइंड इट. तो क्या किया कि देखा कि नहीं, ये तो और दूरी हो गई, एक बक्सा से नहीं हो सकता है, दोनों बक्से को केले के नीचे रखा और प्राप्त. सो आई हैव ट्राइड टू नरेट दीज एक्सपेरिमेंट्स एज माई ओन. इट हैज नॉट बीन पिक्ड फ्रॉम एनी बुक, इट हैज बीन नरेटेड एज आई परसीव द एक्सपेरिमेंट. सो इट इज नॉट बुक, इज यू कैन से आई हैव नरेटेड सो दैट आई कुड मेक यू मोर अंडरस्टूड. सो फोर एक्सपेरिमेंट्स एंड दीज फोर एक्सपेरिमेंट्स. पहले में क्या किया, एक छर से एक स्टिक रखा प्राप्त करने के लिए, स्टिक से प्राप्त कर लिया. दूसरे में फिट करने वाला दो स्टिक रखा, उसको भी फिट करके प्राप्त कर लिया. तीसरे में छत में केले को टांगा, एक बॉक्स रखा. चौथे में छत की ऊंचाई बढ़ा के केले को टांगा, दो बॉक्स रखा. इन ऑल दिस सिचुएशन आफ्टर लुकिंग इन टू द इंटायर प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन एज ए होल, द सुल्तान लर्न हाउ टू गेट द बनानास. Rather, he developed a principle, and that is the principle of insight, how
learning can take place and how by learning, by insight, the problem can be solved. So, now let us understand, on the basis of these four experiments, let us try to understand the Gestalt learning theory. All the four experiments of Kohler on Sultan indicates that learning needs insight, perception and experiences which take place only through the viewing of the learning situation in holistic mind. Matlab insight ke liye kya kya jaruri hai, learning ke liye kya kya jaruri hai, insight. बुड़वक आदमी से नहीं होगा, बुद्धि होनी चाहिए, इनसाइट का बुद्धि होनी चाहिए. और इनसाइट का बेसिस क्या है? परसेप्शन. परसेप्शन उपाय सूझना, उसको हम एक और कहानी के माध्यम से और स्पष्ट करेंगे इसको. बस ये सब स्पष्ट ही है कि यू ऑल आर ब्रिलियंट इनफ. सो इनसाइट, परसेप्शन एंड एक्सपीरियंसेस, मतलब ये एक्सपीरियंस होना चाहिए कि व्हाट इज द फंक्शंस ऑफ ए स्टिक, स्टिक से क्या किया जा सकता है. यदि नहीं जानता होता सुल्तान, यदि बॉक्स से, बॉक्स पे खड़े होके ज्यादा ऊंचाई की चीजों को प्राप्त किया जा सकता है, ये एक्सपीरियंस यदि सुल्तान के बैकग्राउंड में नहीं होता तो समस्या का समाधान नहीं होता. सो इनसाइट, परसेप्शन एंड एक्सपीरियंसेस आर एसेंशियल फॉर द लर्निंग, दैट इज थ्रू इनसाइट लर्निंग और गेस्टाल्ट. परसेप्शन एंड एक्सपीरियंसेस विच टेक प्लेस ओनली थ्रू द व्यूइंग ऑफ द लर्निंग सिचुएशन इन होलिस्टिक मैनर. और ये भी, ये सब आपके पास है तो भी, तभी आपको इनसाइट फॉर्मेशन होगा, तब जबकि किसी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन के सारे अवयवों को आप एक साथ देख पाए, पार्ट पार्ट नहीं की, आधा यहां आधा यहां. Insight learning believes in higher order learning and finds intelligence and insight instrumental in learning. मतलब हर टास्क हर आदमी नहीं सीख सकता है, हर आदमी को हर चीज का इंसाइट फॉर्म नहीं हो सकता है, इंटेलिजेंट होना जरूरी है. इंसाइट फॉलोज ए ट्रायल एंड एरर बिहेवियर. मतलब ऐसा नहीं है कि इनसाइट थ्योरी मानती है, गेस्टाल्ट अप्रोच मानता है कि ठीक है ट्रायल एंड एरर होगा ही नहीं, थोड़ा होगा, मतलब बिगनिंग में होगा. जैसे हो सकता है कि पहली बार सुल्तान ने ट्राई किया होगा हाथ से ही प्राप्त करने का, लेकिन उसको एक ही बार में लग गया होगा कि नहीं, इट कैन नॉट बी. ऐसा नहीं कि बार बार वो उछला होगा कि कहीं हो जाए. यू कैन थिंक, इफ यू विल थिंक इन दिस वे यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड इन ए बेटर मैनर. सो Insight follows a trial and error behavior in the beginning. Thorndike considers, अच्छा Thorndike का view भी आ रहा, क्योंकि वो जो उनकी जो learning theory थी trial and error की Thorndike की, और ये जो theory हुई almost मतलब बहुत दिन का फर्क नहीं है, समकालीन घटना ही है. अब year में I can't recall, लेकिन वो आसपास 5-7-10 वर्ष के इधर उधर का ही होगा. You can see. Thorndike considers insight as an unanalyzed form of learning and concludes that trial and error plays an important role in insight which is hidden. Insight ने मतलब ये Thorndike ने अपनी थ्योरी को फेवर करते हुए कहा कि insight hidden है इसमें, लेकिन इसको analyze नहीं किया गया है. अब देखें कि ट्रायल एंड एरर के बारे में इनसाइट थ्योरी वाले, गेस्टाल्ट लर्निंग अप्रोच वाले, गेस्टाल्ट साइकोलॉजी वाले क्या करते हैं. इनफैक्ट इनसाइट कंटेंस फोरसाइट, FORESIGHT, फोरसाइट आगे, एंड हिंडसाइट बोथ. मतलब ये इनसाइट में दोनों चीजें हैं, एक तो फोरसाइट और दूसरा हिंडसाइट. Trial and error contains only hindsight. Hindsight, after several trials, the cat finds the hidden lever. It is an example of hindsight.
मतलब जो लीवर था वो कई ट्रायल के बाद बिल्ली देख सके, एंड दिस इज ड्यू टू हिंड साइट. इफ फोर साइट कुड बी इंप्लॉयड इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन द रिजल्ट वुड हैव बीन डिफरेंट. सो इन द इनसाइट देर आर टू एस्पेक्ट्स, फोर साइट एंड हिंड साइट बोथ. But in the trial and error, there is only hindsight. And now, we shall narrate a story. Usually in our class, we must mention this theory. It has been taken from a book of translation. हम लोग जिस जमाने के विद्यार्थी हैं, उस जमाने English teaching का एक integral part होता था translation बनाना. I can't recall, but it was some Thakur. उनकी किताब से हम लोगों ने ट्रांसलेशन बनाया था, उसमें एक पैसेज था, मैं उसी को पढ़ता हूँ. A story to understand inside. मतलब हम की वर्ड्स को पढ़ देते हैं, फिर उसको ए थर्स्टी क्रो, मतलब जो घटना है उसमें एक प्यासा कौआ है. Water in the bottom of a pitcher. एक घड़ा है जिसके नीचे पानी है, सतह ऊपर नहीं. एंड क्रो इज थ्रस्टिंग ए स्टोन पीसेस अराउंड द पिचर. मतलब वो जो प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन हम जिसको नैरेट कर रहे हैं, तो ट्रांसलेशन में वो बनाया गया कि आसपास कुछ टुकड़े पत्थर के थे. द क्रो कुड हिट अपॉन ए प्लान. और मेरा क्वेश्चन है आपसे कि हाउ, कैसे. मतलब एक कौआ है, कौआ बहुत प्यासा है, घरे में पानी है, पानी की सतह नीचे है, आसपास कुछ कंकर पड़े हुए. और तब कहता है, वहां एक लाइन है ट्रांसलेशन का, कि एकाएक कौवे के दिमाग में एक उपाय सूझा. और मैंने प्रश्न पूछा, कहां से सूझा, कैसे सूझा. दिस इज ऑल ड्यू टू द होलिस्टिक व्यू of the problematic situation. When the crow could see as a whole the entire components of the problematic situation, the entire elements of the problematic situation. So this is insight. और देखा, यदि कौए को हटाए गए द्रव के बाहर के बराबर जानकारी नहीं होती तो क्या उसके दिमाग में उपाय सूझता. So उपाय सूझना इज ऑल्सो रिलेटिव. इट इज बेस्ट ऑन द इनसाइट, इट इज बेस्ट ऑन द इंटेलिजेंस, इट इज बेस्ट ऑन द प्रीवियस एक्सपीरियंस. यू कैन ऑल्सो से नॉलेज, प्रीवियस नॉलेज. सो दिस स्टोरी नैरेट्स दैट हाउ लर्निंग टेक्स प्लेस थ्रू आउट थ्रू इनसाइट. यू कैन अंडरस्टैंड एकाएक आपको अपने जीवन में भी बहुत सारा उपाय सूझता होगा. सो बोथ कोहलर एंड कोफका रिजेक्टेड. यहां हम वहां जा रहे हैं जहां हम ट्रायल एंड एरर की बात, थॉर्नडाइक की बात हमने की, कहा कि अब देखिए कि क्या कहता है इनसाइट और गेस्टाल्ट वाले लोग ट्रायल एंड एरर के बारे में. सो बोथ कोहलर एंड कोफका rejected Thorndike's idea of trial and error learning and pointed out that the apparatus used by Thorndike and other animal psychologists forced the learning organism to use trial and error. इन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, उनका जो experimental arrangement था उसमें insight learning का scope ही नहीं था. एक ये बताया. और दूसरी बात ये भी है, इन्होंने नाम दिया एनिमल साइकोलॉजिस्ट. ये नहीं मानते हैं कि चिंपांजी एनिमल है, और यदि है भी, वैसे तो ह्यूमन बीइंग को भी एनिमल कहते हैं, यदि है भी तो वो जो कबूतर चूहे बिल्ली पे जो एक्सपेरिमेंट हुए हैं, दिस दी चिंपांजी इज ए वेरी इंटेलिजेंट फेलो. वो ह्यूमन बीइंग के बाद जस्ट जो कुछ प्राणी इंटेलिजेंस की दृष्टि से हाई इंटेलिजेंट वाले होते हैं
उसमें से चिंपांजी है, तो इस तरफ भी इशारा किया कि उनका एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट ही ऐसा नहीं था कि वो इनसाइट की बात कर पाते। तो वहां थॉर्नडाइक ने भी जस्टिफाई किया कि इनसाइट में भी मेरा ट्रायल एंड एरर है बट हिडन है और उनको उन लोगों ने एनालाइज नहीं किया इसलिए ट्रायल एंड एरर नहीं मिल रहा है। यहां इन्होंने एक्सेप्ट किया, सब लोग मानते हैं कि इनिशियल फेज में ट्रायल एंड एरर का थोड़ा सा पार्ट है बट इट डज नॉट लास्ट लॉन्ग। इन कोहलर एक्सपेरिमेंट्स देयर अपीयर्ड टू बी ए गुड डील ऑफ व्हाट मे बी कॉल्ड एज ट्रायल एंड एरर बिफोर इनसाइट अकर। तो आप भी देख सकते हैं कि थोड़ा तो रहा ही होगा, कुछ तो एक दो बार प्रयास जरूर किया होगा। ठीक है, एक से ही प्राप्त कर लेते हैं, एक बक्सा पर चढ़ के देखा भी हो सकता है, देखा हो, नहीं हुआ होगा तब दूसरा लगाया, बट द ट्रायल डज नॉट प्रोलॉन्ग सो लॉन्ग। अल्टीमेटली बाय लुकिंग द फेनोमेना, लुकिंग द प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन एज ए होल, द सुल्तान कुड सॉल्व द प्रॉब्लम एंड दिस इज ड्यू टू इनसाइट एज एनालाइज्ड बाय द गेस्टाल्ट साइकोलॉजी एंड गेस्टाल्ट लर्निंग थ्योरी। देयर आर सर्टेन लॉज, लॉ ऑफ प्रेगनेंस, लॉ ऑफ सिमिलरिटी, लॉ ऑफ प्रॉक्सिमिटी, लॉ ऑफ क्लोजर, लॉ ऑफ कंटिन्यूटी, लॉ ऑफ फिगर एंड ग्राउंड। वहां हम लोगों ने देखा था ग्राउंड बैकग्राउंड, लॉ ऑफ फिगर एंड ग्राउंड, लॉ ऑफ कन्फ्यूरेशन, लॉ ऑफ कॉमन रीजन एंड लॉ ऑफ फोकल पॉइंट। ये जो शुरू के लॉज है बहुत सारे, जैसे सिमिलरिटी है, प्रॉक्सिमिटी है, क्लोजर है, कंटिन्यूटी है, ये सबको प्रेगनेंस के अंदर में भी मानते हैं। सो वी शैल डिस्कस दीज थ्योरीज, लॉ ऑफ प्रेगनेंस, सिमिलरिटी, प्रॉक्सिमिटी, क्लोजर, कंटिन्यूटी, फिगर एंड ग्राउंड, कन्फ्यूरेशन, कॉमन रीजन एंड फोकल पॉइंट्स वन बाय वन, सो दैट यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड द गेस्टाल्ट साइकोलॉजी, गेस्टाल्ट अप्रोच एंड गेस्टाल्ट एंड इनसाइट लर्निंग थ्योरी। सो इट इज द बेसिस टू अंडरस्टैंड द इनसाइट लर्निंग। लॉ ऑफ प्रेगनेंस इज ऑल्सो नोन एज लॉ ऑफ गुड फिगर, लॉ ऑफ गुड फिगर मतलब अच्छा, अच्छी तस्वीर, लॉ ऑफ सिंप्लिसिटी, लॉ ऑफ सिमेट्री एंड ऑर्डर। मतलब लॉ ऑफ प्रेगनेंस को हम लोग कई नाम से जानते हैं, उसको लॉ ऑफ गुड फिगर भी कह सकते हैं, उसको लॉ ऑफ सिंप्लिसिटी के नाम से भी जानते हैं, उसको लॉ ऑफ सिमेट्री के नाम से भी जानते हैं, लॉ ऑफ सिमेट्री एंड ऑर्डर के नाम से भी जानते हैं। और प्रेगनेंस भी एक जर्मन वर्ड है, प्रेगनेंस, पी आर प्रेगनेंस, पी आर ए जी एन, पी आर ए जी एन ए एन जेड, प्रेगनेंस। तो प्रेगनेंस को हम लोग लॉ ऑफ प्रेगनेंस को लॉ ऑफ गुड फिगर, लॉ ऑफ सिमिलरिटी, सॉरी लॉ ऑफ सिंप्लिसिटी, लॉ ऑफ सिमेट्री एंड ऑर्डर के नाम से भी जानते हैं। एंड दिस प्रेगनेंस इज ए जर्मन वर्ड मीनिंग गुड फिगर, इसीलिए इसको गुड फिगर भी कहते हैं, इसका मतलब ही होता है गुड फिगर। होल टेंड्स टू बी गुड एंड स्टेबल, ये इसकी वाक्य ये बहुत इंपॉर्टेंट है, होल टेंड्स टू बी गुड एंड स्टेबल, इनकम्प्लीटनेस एंड इररेगुलरिटीज आर बीइंग ओवरलुक्ड, ब्रेन मेक्स फिगर सिंपल। मतलब ये हमारे ब्रेन की खासियत है कि कुछ चीजें यदि उसके दिमाग में कहीं ना कहीं उस फिगर को देखा है, उसके बैकग्राउंड में, उसके एक्सपीरियंस में है, तो जो चीज थोड़ा बहुत उसमें कुछ इररेगुलरिटी है, कुछ इनकम्प्लीटनेस है, तो उसको भल होता है। हिंदी जब ट्रांसलेशन में इसका देखिएगा तो दिए हुए प्रेगनेंस की हिंदी लॉ ऑफ द सार गर्भिता का नियम, संतुलन का नियम, सो बैलेंस। और बैलेंस कब होगा? बैलेंस तब होगा जब सारे कंपोनेंट्स को एज ए होल दिख पाएंगे, जो नहीं भी है उसको भी देखेंगे। तो प्रेगनेंस ये भी कहता है कि इट इज द कैपेबिलिटी ऑफ ब्रेन, स्पेशली द ह्यूमन ब्रेन एंड स्पेशली ऑफ द ब्रेन ऑफ द इंटेलिजेंट स्पेसीज, यू कैन से वो गैप को भर लेता है। जो जितना इंटेलिजेंट होगा, जिनका प्रीवियस नॉलेज जितना ज्यादा होगा, वो उनको इनसाइट उतना जल्दी होगा, क्योंकि वो प्रेगनेंस के तहत
उस गैप्स को भर पाएंगे। तो प्रेगनास कहता है कि गुड फिगर बन जाता है। सो ब्रेन मेक्स फिगर सिंपल एंड दिस इज नोन एज प्रेगनास। उसको हम प्रेगनास को संतुलन के नियम के सापेक्ष में भी समझ सकते हैं कि संतुलन कब बनेगा, जब होलिस्टिक व्यू हम देख पाएंगे, मतलब इनकम्प्लीटनेस को भर पाएंगे और जो इररेगुलरिटीज है उसको भी इनकम्प्लीट ढंग से कंप्लीट ढंग से देख पाएंगे। और यह भी कहा कि इंटेलिजेंट स्पेसीज लाइक ह्यूमन बीइंग एंड चिंपांजी आर कैपेबल इनफ टू फील दीज इररेगुलरिटीज एंड दीज इनकम्प्लीटनेस। तो ये प्रेगनास का रंग हुआ। दूसरा है हमारा लॉ ऑफ सिमिलरिटी। व्हेन थिंग्स अपीयर सिमिलर वी ग्रुप देम टुगेदर। अब जैसे आप देखिए यहां एक, हालांकि ये परसेप्शन नहीं होगा, ये फिगर यदि आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि ये जब आप एक ऑल ऑफ ए सडन इसको देखेंगे तो आपको परसेप्शन क्या होगा कि देयर आर टू थिंग्स, तो ग्रुप बन जाएगा, एक ग्रुप इसका और दूसरा ग्रुप इसका। सो दो इसीलिए बिकॉज दिस इज ड्यू टू सिमिलरिटी। सो सिमिलरिटी के बारे में, और दूसरा है प्रॉक्सिमिटी, क्लोजर। थिंग्स क्लोज टूगेदर अपीयर टू बी मोर रिलेटेड देन थिंग्स स्पेस्ड अपार्ट। जैसे एक फिगर हम ऐसा बनाते हैं, यहां ये ए हुआ, ए हुआ, ए हुआ, ए हुआ, और एक फिगर बनाते हैं ऐसा, हालांकि इसमें भी थोड़ा गैप कम हो गया है। इसको ऐसे देखें आप, यहां ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे, तो ये चार रेखाएं आपको नजर आएंगी। लेकिन यहां जब आप देखेंगे तो ड्यू टू दिस प्रॉक्सिमिटी, समीपता के कारण ये भी आपको ग्रुप में दिखता है। दिस इज ऑल्सो ड्यू टू परसेप्शन, है आठ लाइन ही, लेकिन जब पहली बार आप उसको देखेंगे तो आठ लाइन को आप नहीं देख पाएंगे, चार ग्रुप मतलब फोर ग्रुप्स ऑफ लाइन को आप देख पाएंगे। सो दिस इज लॉ ऑफ प्रॉक्सिमिटी। क्लोजर, लॉ ऑफ क्लोजर अभी हम लोगों ने प्रोनाउंस किया था वहां, क्लोज्ड एरियाज मोर रेडिली फॉर्म ए ग्रुप्स टू ब्रिंग सेपरेट पार्ट्स ऑफ ए क्लोज्ड परसेप्चुअल फिगर इजी। मतलब क्लोज फिगर जो है वो दिखने में थोड़ा आसान होता है, हम आपको थोड़ा सा इसको मिटाएंगे तभी आपका परसेप्शन होगा, क्योंकि परसेप्शन एनालिसिस मना करता है। ये इसके क्रिटिसिज्म में हम लोग देखेंगे, ये एनालिसिस की बात नहीं करता है, यू आर नॉट सपोज टू एनालाइज, यू आर टू परसीव एज ए होल। जैसे क्लोजर, क्लोजर को समझने के लिए हम लोग ऐसा करें, जैसे एक ट्रायंगल बनाए, ये आपको क्लोज छोटा है, बड़ा बड़ा क्लोज बना देंगे यदि बहुत गैप है तो परसेप्शन नहीं होगा। कितनी इररेगुलरिटीज को ह्यूमन माइंड भर सकता है ये ध्यान में रख के, सो क्लोज्ड एरियाज मोर रेडली फॉर्म इन ग्रुप्स टू ब्रिंग सेपरेट पार्ट्स ऑफ ए क्लोज्ड परसेप्चुअल फिगर इजीली। सो दिस इज लॉ ऑफ क्लोजर। लॉ थिंग्स कंटिन्यूअसली ऑन लाइन और कर्व आर परसीव्ड टू बी मोर रिलेटेड देन एलिमेंट्स नॉट ऑन द लाइन और कर्व। मतलब एक ही लाइन पे कोई चीज दिखा रहे हैं या कर्व में दिखा रहे हैं, जैसे ऐसे आप मान लीजिए कि ऐसे ऐसे आप जब परसीव करेंगे तो देखेंगे कि ये फिगर, लेकिन एक मजदूर जो पी नहीं जानता है इंग्लिश अल्फाबेट का, वो इसको पी नहीं करेगा। फिर ऐसे जैसे यही फिगर है, यदि किसी को दिखाइएगा तो जो जितना जानेगा, हो सकता है आपके बैकग्राउंड में ऐसा तीन फिगर है तो आप तीन कहेंगे ये है ये है ये है, लेकिन जिसके बैकग्राउंड में नहीं होगा वो जीरो नहीं कर सकता है, वो नहीं कर सकता है, एंड लाइक दैट। सो दिस इज लॉ ऑफ गुड कंटिन्यूटी या लॉ ऑफ कंटिन्यूटी यू कैन से।
things continuous, there is a definite relationship between the figure and the background. अभी वो figure and background वाली theory की जो उसका principle है उस पर हम लोग बात कर रहे हैं. People instinctively perceive objects as either being in the foreground or the background. It is similar to the law of closure. मतलब ये जो आपकी थ्योरी, ये जो है लॉ एंड फिगर एंड बैकग्राउंड की जो का जो लॉ है, इट इज वेरी क्लोज टू अभी जो हमने क्लोजर को दिखाया. ब्रेन डिस्टिंग्विशेस बिटवीन ऑब्जेक्ट्स टू बी इन द फोरग्राउंड ऑफ एन इमेज एंड द बैकग्राउंड. दिस इज अबाउट द प्रिंसिपल, दैट इज प्रिंसिपल ऑफ फिगर एंड ग्राउंड. एक पेड़ है, चिड़िया है, पेड़ के परिपेक्ष में चिड़िया, तो किसी भी चीज को हम लोग उसके बैकग्राउंड के आधार पे, और इसीलिए हम लोग कभी कभी बैकग्राउंड को कमजोर भी करते हैं, किसी चीज को हाईलाइट करने के लिए बैकग्राउंड को कमजोर करते हैं. जैसे इसने ये सब मिटा के ये सब लिखते तो इसका परसेप्शन उतना आपको विजिबल नहीं होता ड्यू टू दी एजी बैकग्राउंड. तो फोरग्राउंड और बैकग्राउंड परसेप्शन में अपना रोल प्ले करता है. सिचुएशन इज बीइंग परसीव्ड इन पैटर्न और कन्फ्यूरेशन. किसी चीज का फिगर है, किसी चीज कोई एक चीज सीरीज में है, तो परसीव्ड उसका पैटर्न क्या है. लाइट का ही पैटर्न, उस पर हम लोग बात कर रहे थे वहां जो फाइव फेनोमेना की बात की, तो पैटर्न में भी हम लोग दिवाली का जो एग्जाम्पल दिया उसमें भी एक पैटर्न रहा था. तो इस थ्योरी को नाम दिया कन्फ्यूरेशन, एक खास तरह का फिगर. एलिमेंट्स लोकेटेड इन द सेम क्लोज्ड रीजन इज बीइंग परसीव्ड बिलोंगिंग टू द सेम रीजन, इट इज क्लोज टू द लॉ ऑफ प्रॉक्सिमिटी. मतलब ये कॉमन रीजन जो प्रिंसिपल है, ये प्रिंसिपल प्रॉक्सिमिटी के करीब है. और ये कहता है कि एलिमेंट्स लोकेटेड इन द सेम क्लोज्ड रीजन इज बीइंग परसीव्ड बिलोंगिंग टू द सेम रीजन. तो रीजन यदि मिलता जुलता है, क्लोज है, तो दिखता है जैसे सेम रीजन. वॉट एवर स्टैंड्स आउट विजुअली विल कैप्चर एंड होल्ड द व्यूअर्स अटेंशन फर्स्ट. मतलब यदि आप एक साथ बहुत सारी चीजें देखते हैं, ब्लैक बोर्ड पे भी हम कुछ कह रहे हैं वो भी आपके साथ चल रहा है, तो कह रहा है वॉट एवर स्टैंड्स आउट विजुअली विल कैप्चर एंड होल्ड द व्यूअर्स अटेंशन फर्स्ट. और ये लर्निंग के लिए बहुत आपके लिए जरूरी है कि मतलब जो चीज आदमी देखता है, देख सकता है, सबसे पहले व्यक्ति का ध्यान उधर ही जाता है. फ्रॉम दीज अटेंशन विल मूव टू अदर पार्ट्स. और यदि फिगर भी है और इस फिगर में मान लो कि इतना बड़ा एक फिगर है, उसमें इसको थोड़ा ये डार्क किया हुआ है, तो आदमी जब देखेगा इस फिगर को, मान लीजिए कि एक फिगर है, यहां कुछ है, यहां कुछ है, यहां कुछ है, यहां कुछ है, तो ये सिंस दिस इज द डार्केस्ट एंड ब्राइटर पार्ट, ये अट्रैक्ट करेगा ज्यादा. तो ये एक थ्योरी है फोकल पॉइंट. मतलब फोकल पॉइंट परसेप्शन की जो प्रिंसिपल है वो कह रहा है कि व्हाट एवर स्टैंड्स आउट विजुअली विल कैप्चर एंड होल्ड द व्यूअर्स अटेंशन फर्स्ट. जब आप किसी चीज पे नजर डालते हैं, मान लीजिए कि आपके सामने चार आदमी एक साथ दिखता है, तो सबसे पहले आपकी नजर किस पे पड़ती है, और उसके रीजंस होंगे, कुछ ना कुछ उसमें स्पेशलिटी ऐसी होगी जो आपको अट्रैक्ट करे, और तब आप दूसरी तरफ देखेंगे. सेम इज ट्रू विथ रेस्पेक्ट टू एनी लर्निंग सिचुएशन एंड लाइक दैट. फ्रॉम देयर अटेंशन विल मूव टू अदर पार्ट्स. सो दिस इज द प्रिंसिपल ऑफ focal points. In this way we have covered all the related principles of perception. We were discussing the principles of perception. Of course,
since our learning theory is based on perception and learning experiences and insight, these are important for our learning perspective as well. But this is the principle of perception, not of learning directly. Factors affecting insight. What are the factors? Experiences. अभी हमने बताया background में नहीं है, अनुभव नहीं है, मजदूर वो नहीं कह सकता है, उसको वो का perception नहीं हो सकता है क्योंकि वो पढ़ा नहीं है. Individual differences. आपके background में क्या है, आप कितने intelligent हैं, आपने किस किस तरह की परिस्थिति को देखा है. तो हर इंडिविजुअल को एक ही जैसा हर सिचुएशन में परसेप्शन होगा, ये कोई जरूरी नहीं है. हाँ, ह्यूमन बीइंग का परसेप्शन, जो भी बच्चा पढ़ा है ये परसेप्शन पी का उसको होगा, मोस्ट ऑफ द टाइम ये होगा. लेकिन इंडिविजुअल डिफरेंसेज होगा क्योंकि हो सकता है कि कोई पी नहीं जानता. कोई ऐसी कहानी है जो वेस्टर्न बैकग्राउंड की है तो इंडियन लोगों का वैसा परसेप्शन नहीं होगा जैसा वेस्टर्न लोगों का होगा. सो इंडिविजुअल डिफरेंसेज. इंटेलिजेंस हम लोग शुरू में कर दिए कि परसेप्शन के लिए जरूरी है कि इंटेलिजेंट पीपल हो, तभी परसेप्शन होगा. अदरवाइज या तो परसेप्शन नहीं होगा या वैसा परसेप्शन नहीं होगा, उतना क्लियर परसेप्शन नहीं, उस तरह उस डायरेक्शन का परसेप्शन नहीं होगा क्योंकि उसके बैकग्राउंड में हो सकता नहीं हो या फिर उतना ज्यादा वो इंटेलिजेंट. सो एक्सपीरियंसेस, इंडिविजुअल डिफरेंसेस, इंटेलिजेंस, परसेप्शन. एंड व्हाट इज द परसेप्शन? टू लुक एट इट. वी परसीव द थिंग एज वी आर, नॉट द थिंग्स आर. ये पर्सनालिटी प्रोजेक्टिव टेक्निक वगैरह के लिए हम लोग समझ सकते हैं. बट परसेप्शन इज ऑलरेडी देयर. जो नहीं है वो भी देख लेते हैं क्योंकि उनके अंतःमन में वो होता है. परसेप्शन, मैच्योरिटी. मैच्योरिटी मतलब आपका ग्रोथ. एक मैच्योरिटी जनरली ह्यूमन बीइंग 20, अब तो लगता है थोड़ा पहले भी हो गया. पुराना जो कंसेप्ट था डेवलपमेंटल साइकोलॉजी का, उसमें 20 and a half तक मैच्योरेशन के स्टेज को ह्यूमन बीइंग प्राप्त करता था. तब जबकि उसके सारे कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो जाते थे, इमोशनल डेवलपमेंट, फिजिकल डेवलपमेंट सब हो जाते थे. यहाँ इशारा ज़्यादा हम लोग इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट की तरफ करेंगे. सो मैच्योरिटी, मैच्योर इनफ. चाइल्ड वो नहीं देख सकता है जो एज. एज इज ऑल्सो रिलेटेड टू एज, क्योंकि इंटेलिजेंस के बारे में लोग कहता है कि 16 साल के बाद प्लेटो वगैरह का स्टेज आ जाता है. बट एज हैज इट्स बियरिंग. एंड इंटेलिजेंस को यदि हम मान भी ले कि एक लेवल के बाद फिर सेचुरेट हो गया, लेकिन व्हाट अबाउट द एक्सपीरियंस? सो एज मैटर्स. पढ़ाने में ही हम लोगों को जो अनुभव हुआ, और डिसिप्लिन का प्रॉब्लम पहले बहुत आता था, अब नहीं है. दिस इज ड्यू टू एज. ये पके हुए बाल का भी अपना फायदा है. एज और बहुत सारी चीजों को लोग एक्सपीरियंस में आ जाता है. इनिशियल इफेक्ट्स, रादर इनिशियल इफोर्ट्स. एंड व्हाट इज इनिशियल इफोर्ट्स? दैट इज ट्रायल एंड एरर. क्योंकि शुरू में ट्रायल एंड एरर का थोड़ा रोल होगा. सो दैट ऑल्सो इफेक्ट परसेप्शन. रिपीटिशन एंड जनरलाइजेशन. बार बार करिएगा, फिगर ही बनाइएगा तो रिपीट मतलब कहीं ना कहीं फिर ट्रायल एंड एरर एंड प्रैक्टिस वहां आ गया. एंड जनरलाइजेशन, इट इज जनरलाइज्ड रूल, जनरलाइज्ड प्रिंसिपल, वो भी परसेप्शन को इफेक्ट करता है. एंड लर्निंग सिचुएशन, कैसी लर्निंग परिस्थिति आपने तैयार किया. और इसके बारे में तो अभी हम लोगों ने देखा ना कि कोफ्का और कोहलर ने क्लियरली कह दिया कि उनका लर्निंग सिचुएशन ही ऐसा नहीं था कि इनसाइट उसमें होता ट्रायल एंड एरर वाले का. उनका एक्सपेरिमेंटल एरिजन भी ऐसा नहीं था. सो लर्निंग सिचुएशन. सो इन नटसेल द फैक्टर्स अफेक्टिंग इनसाइट आर एक्सपीरियंसेस ऑफकोर्स ऑफ इंडिविजुअल लर्नर्स, इंडिविजुअल ह्यूमन बींग्स, एंड एक्सपीरियंसेस, इंडिविजुअल डिफरेंसेस, इंटेलिजेंस, परसेप्शन, मैच्योरिटी, एज, इनिशियल एफर्ट्स और ट्रायल एंड एरर, रिपीटिशन एंड जनरलाइजेशन एंड लर्निंग सिचुएशन. सो दीज आर द फैक्टर्स दैट इफेक्ट रादर इन्फ्लुएंस द इनसाइट. नाउ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इनसाइट. सिंस वी हैव अंडरस्टूड द एक्सपेरिमेंट एंड ऑल द रिलेटेड एस्पेक्ट्स ऑफ इनसाइट, वी विल नॉट डिस्कस मोर ऑन दिस एस्पेक्ट दैट इज कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इनसाइट. The organism reacts to a situation as a whole. हमने पहले ही कहा whole is important. The organism perceives
the relationship within the situations as a whole, situation and within the situation. The organism perceives the relationship between means and the goal to restructure or reconstruct the perceptual field. Initially, it passes through the process of trial and error. It is one of the characteristics. The insight starts with trial and error. But in the process, trial and error does not last long. Ek do baar trial and error, jyada. It is related to associative learning. So associative learning, that is also, you can understand in terms of trial and error. Insight is sudden. हमने अभी बताया भी कि एक बार ही देखिएगा तब परसेप्शन एक बार में देखिएगा तब एनालाइज करिएगा जैसे अब कोई डॉट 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 बना रहा है तो उसको परसेप्शन नहीं कहेंगे. सो इनसाइट इज सडन. सडननेस इंडिकेट्स इनसाइट इन लर्निंग. कोई चीज देखे एक आया अच्छा दिस इज दिस ये ऐसा है ऐसा तो मेरे गांव के पास भी एक सीन है. इट लीड्स चेंज इन परसेप्शन. मतलब इनसाइट से आपका परसेप्शन भी चेंज हो सकता है. इट परमिट्स जनरलाइजेशन इन सिमिलर और आइडेंटिकल सिचुएशंस. सिमिलर वो हमारा सिमिलरिटी एंड प्रॉक्सिमिटी वगैरह आ रहा है. विथ इनसाइट द ऑर्गेनिज्म टेंड्स टू परसीव ए पैटर्न और ऑर्गेनाइजेशन That helps in learning. अच्छा ऐसा हो रहा है. जैसे एक बार वैसे हम लोग जब रिलायबिलिटी वैलिडिटी पढ़ाते हैं तो उसमें गेसिस के चांसेस जो टेस्ट कंस्ट्रक्शन का देखते हैं तो उसमें कहते हैं कि गेस कर लेता है पैटर्न गेस कर लेता है. अच्छा मान लीजिए कि चार क्वेश्चन बच्चा बनाया और उसके बाद वो दसवें क्वेश्चन तक पहुँचते पहुँचते रीड कर लिया. अच्छा इसमें या तो आंसर ऑब्जेक्टिव टाइप में ए है और बी है सी डी में कोई है ही नहीं तो बाद में वो इसका इस्तेमाल कर सकता है. सो मतलब यदि आप पैटर्न को रीड कर सकते हैं इट इज वन ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स. विथ इनसाइट द ऑर्गेनिज्म टेंड्स टू परसीव ए पैटर्न और ऑर्गेनाइजेशन दैट हेल्प्स इन लर्निंग. इट इन्वॉल्व्स यूरेका फीलिंग. यूरेका फीलिंग याद है आर्किमिडीज आपको याद होगा. और ईगो इन्वॉल्वमेंट. यस आई कुड परसीव यस आई हैव डन इट आई हैव फाउंड. यूरेका में यही ना हुआ था पा लिया पा लिया पा लिया. नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स अंडरस्टैंडिंग प्लेज इंपॉर्टेंट रोल इन इनसाइट. क्लियर है. एज इन्फ्लुएंसेज इनसाइट. वहां तो हम लोग इनसाइट डिपेंड्स अपॉन इंडिविजुअल डिफरेंसेस. ये सब तो वहां जो फैक्टर्स अफेक्टिंग से ही आ रहा है. बट इट इज द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इनसाइट एज वेल. इट इज क्लोजली रिलेटेड टू द कैपेसिटी ऑफ द इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म. इट इज रिलेटिव टू द इंटेलेक्चुअल डिग्री इंटेलिजेंस. मैच्यूरेशन इन्फ्लुएंसेज इनसाइट. इनसाइट इज रिलेटेड टू हायर ऑर्डर एनिमल्स एंड नॉट विथ इंफेरियर एनिमल्स. मतलब कह रहा है कि इनसाइट इंफीरियर एनिमल्स में नहीं हो सकता. ये ज्यादा होगा मैन एंड चिंपांजी लाइक एनिमल्स में. और यदि कोई लेस इंटेलिजेंट है इतना इंटेलिजेंट है तो उसमें इनसाइट के फॉर्मेशन में भी थोड़ा डिफरेंस होगा डिग्री में भी और इवन इन टर्म्स ऑफ टाइप डिफरेंसेस. द नेचर ऑफ द एक्सपेरिमेंटल सिचुएशन इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर इनसाइट. एक्सपेरिमेंट आपने क्या किया एक्सपेरिमेंटल सिचुएशन. वहां भी हमने एग्जांपल दिया था सेटिंग कैसी है लर्निंग सिचुएशन कैसा है. अटेनमेंट ऑफ इनसाइट्स सो हाई डिग्री ऑफ रिटेंशन एंड ट्रांसफर. अटेनमेंट ऑफ इनसाइट सोच हाई डिग्री ऑफ रिटेंशन एंड ट्रांसफर. मतलब आपका इनसाइट यदि फॉर्म कर गया तो इट विल स्टे फॉर ए लॉन्गर ड्यूरेशन. There will be retention. ये लंबे समय तक रहेगा. And it will be transferred in other learning situations as well. So
attainment of insight shows high degree of retention and transfer. Now, educational implication. We shall move fast because you will understand very easily, because we have discussed the theory in very detail. Insight learning suggests to discourage application of mechanical process such as trial and error in problem solving, to adopt holistic view of solving a problem, to make the process of learning purposeful, that is to specify objectives before teaching. Purpose यदि clear है teacher के सामने में, learner को भी पता है कि आज क्या पढ़ने वाले हैं, तो ये कह रहा है कि goal यदि clear है तो ये learning को facilitate करेगा। और एक पीछे भी हम लोग बात कर चुके हैं और फिर आज भी आपको बता दे रहे हैं कि whenever we are talking in terms of the educational implication of any particular learning theory, ultimately we are talking its implication in terms of the facilitation of the teaching learning process, to facilitate teaching learning process, and curriculum, teacher, learner, learning environment, and like that, to make the learner interested through purposeful learning. Learning, if the learning is purposeful, it will, there will be more learning. So learning needs to be goal directed, it needs to be purposeful, to focus generalization and differentiation during teaching learning process. जब हम पढ़ा रहे हैं तो similarities and differences को बताते चले, ये भी perception या insight हमको इशारा करता है. To develop capacity of learner to develop insight, मतलब learners की capability बढ़ाएंगे, उनका background चाहे वो knowledge के field में हो, experience के field में हो, psychomotor domain में हो, cognitive में हो, affective में हो, तो फिर कैपेसिटी बढ़ा के उसके उनको इनसाइट को बढ़ा सकते हैं. टू इम्प्रूव रिलेवेंट प्रीवियस एक्सपीरियंसेस फॉर इनसाइटफुल लर्निंग, बैकग्राउंड में नहीं होगा उसकी, वो चीज नहीं जानता होगा, उसके अनुभव में नहीं होगा तो इनसाइट नहीं. टू प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी फॉर एक्सपेरिमेंट, एंड व्हाट इज दिस एक्सपेरिमेंट, एक्सपीरियंशियल लर्निंग, करके सीखना, लर्निंग बाय डूइंग. सो टू प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी फॉर एक्सपेरिमेंट to insightful learning, experiential learning का अनुभव देना, मतलब learning by doing की तरफ इशारा है. To apply and repeat achieved insight in new learning situations, वही application, transferable, हमने कहा भी कि insight जब हो गया तो transferable, retention और transfer ज्यादा होता है. To help the students in reorganizing his her perception by her his insight. और ये लर्निंग का नेचर भी है कि कुछ नई चीजें आती हैं तो आपको याद होगा जीन पियाजे, एसिमिलेशन, एकोमोडेशन एंड इक्विलिब्रियम वगैरह का कंसेप्ट. तो और रीऑर्गेनाइजिंग, जो पहले था नया सीखा तो आपका परसेप्शन बदल जाए. टू अप्लाई डिस्कवरी अप्रोच, मतलब इनसाइट इज it suggests to adopt a discovery approach, heuristic method and problem solving methods of teaching in teaching learning process. ये कह रहा है कि टीचर पढ़ा रहा है तो पढ़ाने के क्रम में डिस्कवरी अप्रोच को फॉलो करना चाहिए, heuristic methods of teaching जो साइंस टीचिंग के लिए ज़्यादा यूजफुल है, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड वगैरह से को सॉल्व करेंगे तो आदमी को ज़्यादा इंसाइट फॉर्म होगा, लर्निंग ज़्यादा फैसिलिटेट होगी. To use memory traces in learning. जब बच्चा कोई चीज एक बार पढ़ता है तो वो जैसे इसको मिटा देंगे तो यहाँ आप देख रहे हैं कि ये जैसा ट्रेस आ रहा है, ये दिख रहा है, कुछ कुछ आपको दिख रहा होगा. यदि कोई भी चीज आदमी एक बार कोई टास्क पढ़ लेता है तो वो भूल भी जाता है तो मेमोरी ट्रेसेस रहता है. दिस थ्योरी सजेस्ट कि यू कैन यूज द मेमोरी ट्रेसेस फॉर परसेप्शन एंड लर्निंग, इनसाइटफुल लर्निंग. To develop intellectual capacity, क्योंकि intellectual capacity develop करिएगा तभी आप learning को facilitate कर पाइएगा. To foster creativity,
ज्यादा अपॉर्चुनिटी दीजिए तो अपने आप क्रिएटिविटी फर्स्ट होगी. टू कंसीडर इंडिविजुअल डिफरेंसेस इन टीचिंग एंड लर्निंग. इंडिविजुअल चूंकि एक जैसा नहीं होता है परसेप्शन, तो एक एग्जाम्पल नहीं, यदि नहीं कोई समझा तो दूसरा भी. टू टेक केयर ऑफ लर्नर्स लेवल ऑफ एस्पिरेशन, किसको कहाँ जाना है, उसका लेवल ऑफ एस्पिरेशन क्या है, वो कितनी मेहनत कर सकता है, इस पर भी डिपेंड करता है. टू वर्क ऑन इंटीग्रेटेड करिकुलम मल्टी डिसिप्लिन, ताकि वो ज्यादा परसेप्शन हो सके, ज्यादा होलिस्टिक व्यू हो सके, ज्यादा इम्प्लीकेशन एक लर्निंग सिचुएशन का दूसरे लर्निंग सिचुएशन में हो. टू वर्क ऑन इंटीग्रेटेड करिकुलम, टू अडॉप्ट मल्टीपल अप्रोच इन लर्निंग, मल्टीपल अप्रोच, ये भी एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है इसका. टू प्रोसीड फ्रॉम होल टू पार्ट, अभी हम शुरू में देखा था कि जो वो फाइव फेनोमेना से पहले हम लोग जब गेस्टाल्ट साइकोलॉजी की बात कर रहे थे, वहाँ हम लोगों ने देखा कि ये गेस्टाल्ट साइकोलॉजी का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, उसने होल और पार्ट लर्निंग की बात की. सो टू प्रोसीड फ्रॉम होल टू पार्ट, मतलब होल लर्निंग टू पार्ट. नाउ वी शैल डिस्कस अबाउट द क्रिटिसिज्म. इसके कुछ क्रिटिसिज्म है. पहला क्रिटिसिज्म है इसका कि इट डिस्कार्ड्स एनालिसिस ऑल टूगेदर विच इज नॉट जस्टिफाइड. कहता है कि एनालिसिस करिएगा तो इनसाइट इफेक्ट होगा, तो एनालिसिस की यह बात ही नहीं करता है. और हमने भी जब डिस्कस किया था तो आपको बताया था कि वी कैन नॉट एनालाइज द फिगर, इट इज टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ द होलिस्टिक व्यू, दैट इज परसेप्शन. सो इट इज बीइंग कंसीडर्ड बाय अदर साइकोलॉजिस्ट, अदर साइकोलॉजिकल थॉट, दैट इट इज वन ऑफ इट्स लिमिटेशन, लेस यूजफुल फॉर लेस इंटेलिजेंट लर्नर्स. वो तो उसने खुद कहा, लेकिन ये इनसाइट ट्रायल एंड एरर और क्लासिकल कंडीशनिंग की तुलना में लेस इंटेलिजेंट पीपल के लिए कम उपयोगी है, ऐसा भी इसका एक लिमिटेशन माना जा सकता है. नॉट सो यूजफुल इन कंपेरिजन टू ट्रायल एंड एरर लर्निंग. ट्रायल एंड एरर का जो प्रैक्टिस आस्पेक्ट है, हालांकि थोड़ी सी प्रैक्टिस की बात ये भी करता है, लेकिन ये तो लॉ ऑफ प्रैक्टिस, लॉ ऑफ एक्सरसाइज, उसका एक रूल ही है. फॉर ए स्मॉल एंड डल स्टूडेंट्स, खास के छोटे बच्चे के लिए और जो डल स्टूडेंट्स है, कंपेरेटिवली लेस इंटेलिजेंट है, उसके लिए ये ट्रायल एंड एरर के कुछ आस्पेक्ट की तरह इंपॉर्टेंट नहीं. नॉट सो यूजफुल फॉर दी ट्रेनिंग ऑफ मोटर स्किल. मोटर स्किल में भी प्रैक्टिस चाहिए, लॉ ऑफ एक्सरसाइज, तो वहाँ इनसाइट फॉर्मेशन की बात नहीं है. अच्छा, ब्लैक बोर्ड पे तभी लिखिएगा कि जब बार बार प्रैक्टिस कीजिए. इट गिव्स लेस इंपॉर्टेंस टू मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग, क्योंकि टीचिंग की अपनी एक हायरार्की है. बिना मेमोरी लेवल के अंडरस्टैंडिंग एंड रिफ्लेक्टिव लेवल टीचिंग की तरफ हम नहीं बढ़ सकते हैं, लेकिन ये मेमोरी लेवल टीचिंग पे कम जोर देता है, ई भी इसका एक लिमिटेशन माना जा सकता है. इट इज नॉट सो यूजफुल फॉर एवरी टाइप ऑफ लर्निंग. एवरी टाइप ऑफ लर्निंग मतलब हम कैसे लर्न करते हैं, हम रीडिंग से भी लर्न करते हैं, हम राइटिंग से भी लर्न करते हैं, हम स्पीकिंग से भी लर्न करते हैं. तो ये जो मोड्स हैं लर्निंग के, उसके लिए तो इट इज नॉट सो यूजफुल फॉर एवरी मोड ऑफ लर्निंग, दैट इज रीडिंग, राइटिंग एंड स्पीकिंग, बट इट कैन बी मेड बेटर फॉर टीचिंग एंड लर्निंग विद द सपोर्ट ऑफ अदर लर्निंग अप्रोचेस that can manage its limitation in specific situations. मतलब by using behaviorist approach and its other learning theories, so many limitations of this learning theory which we have discussed just now can be managed. So this is all about the criticism against, rather the limitation of this insight learning theory. Now we shall read about, will identify certain brighter aspects of this learning theory so that you all will be able to write the educational implication of this particular theory as your own. So what are those brighter areas? Those are perception, insight,
learning experiences or previous experiences, you can say, completeness of whole, law of pregnancy, law of similarity, law of proximity, law of closure, law of continuity, law of figure and ground, law of configuration, law of common reason, law of focal point, repetition and generalization, definiteness of aims and objectives, individual differences, eureka feeling or ego environment, transfer of learning, initial preparation, application of obtained insight, trial and error, associative learning, motivation, logical presentation, retention. So these are the brighter areas. Certain are directly linked with the theory, but certain are due to the analysis of this learning theory, such as perception, insight, learning experiences, and all the laws, whether it is similarity, proximity, pregnancy, background, etc., etc., implication of insight in other situation, that is transfer of learning. So these are the brighter areas. Those are instrumental for writing the educational implication of this particular theory, that is insight theory, gestalt theory, having its basis in gestalt psychology, gestalt approach. So if you remember these brighter areas, you will be able to write the educational implication of this learning theory as your own. So this is all about today's theory, that is gestalt learning theory, which is also known as insight learning theory. Thank you very much.